इग्नोर करने वालों को उनकी औकात दिखाना सीखो। जब कोई आपके मैसेज का रिप्लाई ना करे, जब कोई इंसान आपसे बात करना ना चाहे, तो उन्हें बात करने के लिए रिक्वेस्ट कभी मत करना, क्योंकि जिस इंसान के सामने तुम रिक्वेस्ट करोगे तो वो इंसान आपके बारे में यही सोचेगा कि आपकी कोई वैल्यू ही नहीं है। इसलिए लोग रिक्वेस्ट करने वाले लोगों को इग्नोर कर देते हैं और ऐसे लोगों के पीछे भागते हैं जो लोग उनको भाव तक नहीं देते। जब आपको उस इंसान से फर्क पड़ना बंद हो जाता है तो उसके बाद ही वो इंसान आपकी रिस्पेक्ट कर सकता है, क्योंकि ऐसे में उसका ईगो टूट जाता है कि मेरे किसी से बात करने या ना करने से कोई फर्क ही नहीं पड़ता। और हाँ, एक दोस्त समझकर सब्सक्राइब कर लो, जिंदगी में बहुत आगे ले